हेलो गाइस, हम जिम कॉर्बेट गए थे। देखिए होटल कितना प्यारा था और बहुत ही बढ़िया ये घूमने की जगह थी। सारे पॉइंट जो भी, और जिम कॉर्बेट से निकलते ही रास्ता कितना प्यारा, बहुत ही आनंद, कितनी खूबसूरती, हल्की हल्की रिमझिम बारिश, और सब लोग आराम कर रहे थे, लेट रखा, सब मज़े से अपने सफ़र का एंजॉय करते हुए हम जिम कॉर्बेट से निकल चुके हैं। और सभी लोग आनंद लेते हुए अपने वापसी हो रहे दिल्ली के लिए। और हम मोगा पे रुक के चाय वाय नाश्ता खाना ले लिए। सब लोग सेल्फी वेल्फी लेने के बाद अब अपने घर पहुंच जाएंगे। टाटा।